फैल्कन ने उल्लू पर हमला करके अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी। उल्लू बेचारा चुपचाप अपने घोंसले में अपने बच्चों की रक्षा कर रहा था, लेकिन फैल्कन बार बार उस पर हमला करता रहा। लेकिन उल्लू ने पलट कर जवाब नहीं दिया, क्योंकि वह दिन में देख नहीं सकता था, वह रात का इंतजार कर रहा था। जब रात हुई, उल्लू ने फैल्कन के घोंसले को ढूंढा और हमला कर दिया और उसके एक चूजे को पल भर में चबा गया। फैल्कन को अंधेरे में कुछ समझ नहीं आ रहा था। उल्लू थोड़ी देर के लिए पास के पेड़ पर बैठ जाता है और फैल्कन को लगा खतरा जा चुका है, लेकिन उल्लू के अंदर बदले की आग अभी शांत नहीं हुई थी और उसने फिर से हमला कर दिया और दूसरे चूजे को पकड़ लिया। लेकिन इस बार फैल्कन ने अपनी जान पर खेलकर बचाव किया। दोनों में लड़ाई शुरू हो गई और लड़ते लड़ते दोनों जंगल की ओर चले जाते हैं। इस बीच दूसरा चूजा बच जाता है।